जब हम छींकते हैं तो क्या होता है, तो केवल दिल को छोड़कर पूरी बॉडी काम करना बंद कर देती है। जी हाँ, आपने सही सुना। छींकने के दौरान हमारे शरीर की मांसपेशियां, नसें और अन्य अंग अस्थायी रूप से काम करना बंद कर देते हैं। छींकने के दौरान हमारे शरीर में एक जटिल प्रक्रिया होती है जिसमें हमारे मस्तिष्क को एक संकेत मिलता है कि हमें छींकना है, और फिर हमारे शरीर की मांसपेशियां सिकुड़ जाती हैं और हवा तेजी से बाहर निकलती है। लेकिन दिल क्यों नहीं रुकता? तो भैया, दिल तो दिल है, दिल का काम तो हमेशा जारी रहता है, चाहे हम छींके या ना छींके। यह इसलिए है क्योंकि दिल का काम हमारे शरीर को ऑक्सीजन पहुंचाना है और यह काम कभी नहीं रुकता। तो अगली बार जब आप छींके तो अपने दिल को धन्यवाद देना ना भूलें, वह तो हमेशा आपके लिए काम करता रहता है, चाहे आप छींके या ना छींके।